नमस्कार दोस्तों, बर्दियास आयुष क्लिनिक में आपका स्वागत है। आप सभी को नए वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। नए वर्ष के अवसर पर मैं आज आपको सूखी खांसी के बारे में बताऊंगा। ये क्या होती है, कितने प्रकार की होती है, इसके कारण क्या हैं और इसके बचाव क्या क्या किए जा सकते हैं। लास्ट में मैं आपको बताऊंगा सूखी खांसी की होम्योपैथिक मेडिसिन। आजकल खांसी होना आम बात हो गई है। खांसी कोई रोग नहीं है, यह शरीर में होने वाली गंभीर बीमारियों का संकेत होता है। ऐसा समझ के खांसी को हल्के में नहीं लेना चाहिए। आमतौर पर खांसी का कारण गले का इन्फेक्शन, फेफड़ों का इन्फेक्शन और श्वास नली का इन्फेक्शन होता है। ज़्यादा दिन तक खांसी आने पर कौन सी बीमारियां हो सकती हैं? अस्थमा, दमा, गले का इन्फेक्शन, फेफड़ों का इन्फेक्शन, निमोनिया जैसी आदि बीमारियां हो सकती हैं। लगातार 3 हफ्ते से ज़्यादा खांसी होने पर टीबी हो सकती है। आइए अब इसके इलाज के बारे में समझ लेते हैं। होम्योपैथिक में कुछ ऐसी मेडिसिन है जो आपकी खांसी की समस्या को पूर्णतः सही कर सकती हैं। आइए जानते हैं उस मेडिसिन के बारे में। देखा गया है कि बहुत से लोगों को सिर्फ रात के समय खांसी आती है। अगर आपको रात के समय खांसी आती है तो उसके लिए होम्योपैथिक में जो बेस्ट दवाओं में से होती है वो है डोसेरा। डोसेरा दवा का आप उपयोग कीजिए, आपकी रात को खांसी आने की समस्या सही हो जाएगी। कई बार देखने को ये भी मिलता है कि लोगों को खांसी इतनी ज़्यादा आती है कि खांसते खांसते छाती और सिर में दर्द होने लगता है। अगर ये सिम्टम आपको समझ में आ रहा है तो उसके लिए सबसे अच्छी दवा है ब्राउनिया एल्बा। ब्राउनिया एल्बा दवा का उपयोग करने से आपका छाती का दर्द, सिर का दर्द और खांसी से आराम मिलेगा। देखने को मिलता है कि बहुत से लोगों को खांसी इतनी तीव्र होती है कि उनको खांसते समय सीने में घड़घड़ाने की आवाज़ आने लगती है। थोड़ा सा चलने फिरने से या बात करने से खांसी बढ़ जाती है, लेकिन अगर वो कुछ भी गर्म चीज़ें खा लें, गर्म पानी पी लें, गर्म भोजन खा लें तो उनको तुरंत आराम हो जाता है खांसी से। अगर ऐसी समस्या आपको हो रही है उसके लिए सबसे अच्छी दवा है स्पंजिया टोस्टा। स्पंजिया टोस्टा मेडिसिन का आप उपयोग कीजिए, आपकी सारी समस्याओं का समाधान हो जाएगा। एक ऐसी कंडीशन जिसमें खांसी, आप ठंडे मौसम से गर्म मौसम में जाते हैं या ठंडे तापमान से गर्म तापमान में जाते हैं या गर्म तापमान से ठंडे तापमान में आते हैं तो आपकी खांसी बढ़ जाती है। ऐसी कंडीशन के लिए सबसे उत्तम और सबसे बेस्ट जो दवा है वो है रूमैक्स। रूमैक्स दवा का आप उपयोग कीजिए, आपकी ये समस्या पूर्णतः सॉल्व हो जाएगी। कई बार देखने को ऐसा भी मिलता है कि खांसी लगातार आ रही है, कंटिन्यूअस खांसी आती रहती है, सिर में दर्द भी होता है, बदन भी टूटता है। अगर ऐसी कंडीशन है, उस कंडीशन को दूर करने के लिए होम्योपैथिक में सबसे अच्छी दवा है बेलाडोना। बेलाडोना का आप उपयोग कीजिए, आपकी थकान, सिर दर्द, बदन दर्द ये सारी समस्याएं सॉल्व हो जाएंगी।